अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे अल्लाह के फजल करम से। तो आज संडे का दिन है, तो आपको पता है हमारी एक्टिविटी क्या है। आज भी हमने खाना बनाना है इंशाल्लाह, और खाना पैक करेंगे। पैक करके हम इंशाल्लाह गरीब लोगों में जाके तकसीम करेंगे। आजकल सैलाब वैसे भी आया हुआ है, तो हमारा ये काम करने का मकसद दिखावा नहीं है, आपको मोटिवेशन देने का है कि आप भी अल्लाह ताला के फजल करम से ऐसा काम करें तो अल्लाह ताला खुश होगा इंशाल्लाह। तो आप हमारे साथ रहें, आए चलते हैं सलाम देने और सामान लेने चलते हैं। नहीं नहीं, बस भेजो भेजो उनको सब, ले जाओ ले जाओ ले जाओ। नहीं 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 नहीं, ले जाओ ले जाओ एक ना ना ना, अपना तो लो यार, ले जाओ मेरे।
हाँ ले जाओ आ जाएगा वो भी। वो आ रहा वो देखो वो छोटा बच्चा आ रहा है। हाँ वो उसको मिल गया, उसको बुला लो। नहीं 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 ना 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 बेटा ना। चल पीछे हो जाओ, पीछे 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 हो जाओ, पीछे आ रही उन्हें मिल जाए। उनको आवाज दे के लाओ, जल्दी करो। आ रही बेटा आ जा रही मिल जा। यार आप जिद कर रहे हैं ना, देख लो वो भी मांग रहा है, किसी को नहीं दे रहा, जो आएगा उसको मिल। हाँ हाँ बोला आवाज दे दो उनको। कहाँ पे? ये लो उनको देखे आने। ठीक है एक तेन मिल गया है। ओए पीछे हो जाओ, खत्म हो गया, चलो ओए छोड़ो अंकल बस खत्म हो गए। हाँ जी हम तबारक ले आए थे खाना पैक करके, तो अब हमने तकसीम किया है, तो बड़ा मज़ा आया, बड़ा खुशी हुई है ये काम करके। तो आप सब दोस्तों से इल्तमास है कि आप भी ऐसा काम करें जिससे अल्लाह पाक खुश हो। बल्कि आज का सैलाब आया हुआ है, तो आप भी जितनी मदद हो सके सैलाब वालों की करें, हम भी कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपके इस ताउन का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।